है शेर और मच्छर के बारे में। शेर और मच्छर की मुठभेड़, मुठभेड़ यानी कि लड़ाई। क्या लड़ाई होती है आज हम पढ़ेंगे। किसी घने जंगल में एक मच्छर रहता था। उसे गाने का बड़ा शौक था। गाने से भी अधिक अपना गाना सुनाने का शौक था। उसे अपनी आवाज बड़ी मीठी और सुरीली लगती थी। एक दिन मच्छर साहब घास की तिनके पर बैठे भिन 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 कर अपने गाने का मजा लूट रहे थे। अचानक बड़ी जोरदार आवाज सुनाई दी। जंगल का पत्ता पत्ता थर्रा गया। घास का तिनका तो बुरी तरह से हिल गया। मच्छर के कान एकदम बंद हो गए। वह आवाज इतनी ऊंची थी कि गाने की आवाज बिल्कुल डूब गई। मच्छर को बड़ा गुस्सा आ गया। बोला, न जाने कौन इस तरह शोर मचा रहा है। इतनी बढ़िया धुन छेड़ी थी मैंने। अब इस शोरगुल में तो गाना और सुनाना दोनों ही मुश्किल हो गए हैं। देखूं तो कौन यह सब कर रहा है। उड़कर गया तो देखा कि शेर राजा दहाड़ रहे हैं। बड़ी ज्यादती है। मच्छर भिन भिनाया, इस जंगल में बड़ा अत्याचार है। यहां पर थोड़ी सी फोटो देखेंगे। ये रहा शेर और ये क्या है, मच्छर। उसके बाद पढ़ते हैं, इस जंगल में बड़ा अत्याचार है। शेर राजा इतना हल्ला मचाते हैं कि किसी को अपनी आवाज तक नहीं सुनाई पड़ती। लगता है कुछ न कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो मेरे गाने की छुट्टी हो जाएगी। मच्छर सीधा शेर के पास पहुंचा और बड़े आदर से बोला, मेहरबानी करके अपना दहाड़ना बंद कीजिए। देख नहीं रहे कि मैं गाना गा रहा हूं। आप दहाड़ते हैं तो मुझे अपनी आवाज सुनाई नहीं देती। मच्छर की भिन भिनाहट सुनते ही शेर ने उसे पंजा मारकर हटाने की कोशिश की, लेकिन मच्छर तब तक जमा रहा जब तक शेर ने उसकी पूरी बात न सुनी। पहले तो शेर को बड़ी हैरानी हुई, पर थोड़ी देर बाद उसे गुस्सा आने लगा कि एक छोटा सा मच्छर उसे चुप होने को कह रहा है। वह गुर्रा कर बोला, जानते नहीं मैं कौन हूं? मच्छर ने जवाब दिया, जानता हूं, लेकिन जंगल का राजा होने का यह मतलब नहीं कि आप जो मर्जी करें। मैं अपना गाना सुनना चाहता हूं। जरा मेरा भी ख्याल कीजिए और दहाड़ना बंद कीजिए। शेर आग बबूला हो गया। दहाड़कर बोला, तुम्हारी यह हिम्मत, यह मेरा जंगल है, यहां मेरा ही हुक्म चलेगा। और वह फिर से पूरा दम लगाकर दहाड़ने लगा। सारा जंगल हिल गया। चिड़िया फड़फड़ाकर दूर उड़ गई। सब जानवर दुबक कर अपनी अपनी जगह बैठ गए, लेकिन मच्छर टस से मस न हुआ। वह फिर से शेर के कान के पास भिन भिनाकर बोला, यह सिर्फ आपका जंगल नहीं है, यह हम सब का है। दहाड़ना बंद करें, मुझे अपना गाना सुनना है। शेर ने पैर पटक कर कहा, मैं जंगल का राजा हूं, जो मैं चाहूंगा वही होगा। जानते हो, मेरी एक आवाज सुनकर सब थर थर कांपने लगते हैं। कोई भी मेरे सामने मुंह नहीं खोलता। कांपने वाले कांपते रहे। मच्छर ने जवाब दिया, जंगल के राजा है तो रहें, मैं नहीं डरता। मेरा क्या बिगाड़ लेंगे आप? बल्कि मैं आपका दहाड़ना बंद कर दूंगा। तुम मेरा दहाड़ना बंद करोगे? शेर बिल्कुल आपे से बाहर हो गया। आज तक किसी ने उसका सामना करने की हिम्मत नहीं की थी। वह गुस्से में ही बोला, अच्छा जरा करके तो दिखाओ। ठीक है, मच्छर बोला, अभी चुप कराता हूं। इससे पहले कि शेर कुछ बोल पाता, वह सीधे उसकी नाक के अंदर घुस गया। अब क्या था, शेर की नाक में बड़ी तेज गुदगुदी होने लगी
उसने अपना सिर हिलाया, जोर जोर से सांसें भीतर बाहर करने लगा, कसकर इधर इधर सिर झटका, लेकिन मच्छर वहीं का वहीं टिका रहा। आछू आछू आछू, शेर को छींक पर छींक आने लगी। छींकते छींकते उसका बुरा हाल हो गया, लेकिन मच्छर को नहीं निकाल पाया। शेर ने अपनी नाक पर घूंसा मारा, हवा में छलांग लगाई, जमीन पर लोटपोट हुआ, लेकिन मच्छर अपनी जगह पर जमा रहा। अब शेर की सांस बुरी तरह फूल गई, नाक सूज गई, आंखों से पानी बहने लगा। आखिर में हांफते हुए बोला, अच्छा भाई माफ करो, तुम्हें जितना गाना है गाओ, जी भर कर गाओ, मैं नहीं दहाड़ूंगा, और जब भी दहाड़ूंगा तुमसे पूछ कर ही दहाड़ूंगा। मच्छर बोला, पहले यह बताओ किसका जंगल है? तुम्हारा जंगल है, सिर्फ तुम्हारा? शेर हार कर बोला। मच्छर फुर्र से उड़कर उसकी नाक से बाहर निकल आया और बोला, यह हम सबका जंगल है, याद रखना। दुम दबाकर शेर वहां से चला गया। मच्छर फिर खुशी से भिन भिन करने लगा।